बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो मेरा यूट्यूब चैनल में पे औरत ड्राइवर दोस्तों आज काम करना थोड़ा जा और कर जाए काम के। अगर इस तरह की वीडियो चंगी लगे नाल चैनल सब्सक्राइब जरूर करना। मिल जाए अगली वीडियो। आओ जाओ काम करिए दोस्तों। पहले खोल दिया है गुस्सा इतना बारह वगैरह मुकाबले वगैरह और टाइट करना। उसके बाद चैन टाइट करे था अगला भी पिछला। उसके बाद जो बाकी जो बारह वगैरह सारा कुछ चेक कर रहा कल इंशाल्लाह मोबाइल चेंज करे था तो फिल्टर हूँ अगला काम करते हैं। बाकी जो काम मामला दोस्तों वैसे सामान खोली बैठे हैं सारा। ये दो बैरिंग बिल्कुल एक बैरिंग है त्रै तो एक नंबर का एक बैरिंग है त्रै तो त्रै नंबर का। त्रै बैरिंग होंगे तकरीबन एक त्रै तो एक दा एक त्रै तो त्रै दा। ये दो बैरिंग खराब है। एक बात तो एक बैरिंग ठीक है। विकला बैरिंग छोटा है। विकला बैरिंग इससे पंदा है बाकी जो बाहर बैरिंग पंदा ये अगले चैन की करारी देनी ना। अगले चैन की करारी तो बैरिंग है बाहर तो ट्राई पिछले चैन की करारी तो बैरिंग है ट्राई तो एक ये दो बैरिंग खराब है। बैरिंग लाना पवे नवे पहले चेक करते हैं तो बैरिंग पाया तो पार सीखा तो बैरिंग ना पाया तो उसके बाद जाना पवना गाने। ये काम तो जरूरी होना चाहिए। तकरीबन खराब तो हो रहा है बैरिंग बिल्कुल ढीला होया दिंदा। छोटा बैरिंग बैठ तो एक बैरिंग ठीक है। बैरिंग टूट गया बाहर आ गया। ये बैरिंग मेरा ख्याल है सारा टूटा हुआ है। अल्लाह की शुक्र है बचा नुकसान नहीं हुआ था। बैरिंग में खाया बाहर आ बैरिंग आ गया बाहर देखो खराब है बैरिंग आ गया। बाहर तो एक लंबा बैरिंग खराब हो गया। हाल तो क्या कर रहे हैं बाहर तो एक तालाब गया करने हमें
बाकी थोड़ा 12 बात है डॉक्टर जी एक बारंग लाभ दिया दूआ बारंग कौन लब्भा जेह्ड़ा एक दा एक बारंग लाना ते बाकी जेह्ड़ा काबले वगैरह ओह् लाना बस डॉक्टर या बैलगाड़ ये बारंग टायर ठोक ते काबले तकरीबन 1.5 बारंग जो है टायर पे काबले दे दुकान खुली हुई है आज दुकान खुली हुई है मेरा बारंग दे आज तेरा छोड़ा ये काबले चला जाएगा गिरा दिया ने तो 12 नवे पाया त्रै ठोक के चार काबले पतरी चार काबले नवे पाया नवे ला दिया क्या बाकी 18 काबले खराब है थोड़े सामने नजर आ रहे बाकी जो काम ये काम मुकम्मल हो गया बाकी करते हैं फिट करे तो बाकी अज मैं बच्चे ने टाइम हो जाना 11:30 बजे छुट्टी हो जाना बच्चे बाकी आधा घंटा रह गया फिर आधे घंटे फिट करे बच्चे ने मिलते हैं अगले पाकिस्तान जिंदाबाद